अगर एक पानी की बूंद 1 किलोमीटर ऊपर से गिरे तो क्या होगा? क्या यह सिर्फ हल्की सी गीलापन देगी या जानलेवा साबित हो सकती है? साइंटिस्ट्स के अनुसार जब कोई पानी की बूंद इतनी ऊंचाई से गिरती है तो वो हवा के दबाव और गुरुत्वाकर्षण की वजह से गन की बुलेट से भी तेज हो सकती है। यानी अगर ये किसी इंसान के सिर पर गिरे तो ये इतनी ताकतवर हो सकती है कि जान तक ले सकती है। लेकिन असल में ऐसा क्यों नहीं होता? दरअसल गिरते वक्त हवा का प्रतिरोध बूंद की स्पीड को एक लिमिट से ज्यादा बढ़ने नहीं देता, जिससे ये किसी को नुकसान नहीं पहुंचा पाती। तो अगली बार जब बारिश हो तो डरने की जरूरत नहीं। पर हां, ऐसे ही दिमाग घुमा देने वाले फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।